दोस्तों जानवर जो होते हैं वो जानवर एनवायरमेंटल के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा भी होता है और कुछ हद तक बुरा भी होता है। जैसे कि आप अगर अपने घर में अगर कुत्ते को पालते हैं, यानी पेट डॉग जो होते हैं उसको पालते हैं, तो आपके लिए वो बहुत ज़्यादा खतरनाक भी होता है। आप सोचते हैं कैसे? तो इसलिए आज की वीडियो में कुछ गजब का इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहे हैं। वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जैसे कि हमारे लिए कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज़्यादा हानि होता है। जैसे कि हम लोग ऑक्सीजन लेते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करते हैं, लेकिन कुत्ते में होता क्या है कि कुत्ते क्या होते हैं, हम लोग से ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करता है। और कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज करने की वजह से और मीथेन जैसे या नाइट्रो ऑक्साइड जैसे गैसेस वो रिलीज करता है, जो हम लोग के लिए, जो इंसानी मानव शरीर के लिए वो बहुत ज़्यादा खतरनाक होता है। मीथेन जैसे गैसेस, इससे होता है क्या है कि अब ज़्यादा देर तक कंज्यूम करने से होगा कि आपके अंदर बीमारियां पैदा होने लगी, जिसकी वजह से कुछ ही समय के अंदर आपकी मृत्यु तक हो सकती है। इसीलिए होता है क्या है कि कुत्ते अच्छे भी होते हैं और बुरे भी होते हैं। अब में से कौन सी प्रजाति आपको अच्छा लगता है कमेंट में जरूर बताइए। फिर नेक्स्ट वीडियो में।